Now let us understand this first. The cost of a notebook is twice the cost of a pen. Write a linear equation in two variables to represent this statement. तो पहले हम लोग बच्चों क्या लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स का मतलब समझेंगे. पहले तो एनी इक्वेशन इन दिस फॉर्म ax plus by plus c is equal to 0, दिस टाइप ऑफ इक्वेशन इज कॉल्ड लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स. देखिए इसमें बच्चों, इसमें जो x और y ये दो वेरिएबल्स है और a कॉमा b कॉमा c दीज आर कॉन्स्टेंट. ठीक है बच्चों, तो एनी इक्वेशन ऑफ दिस टाइप x plus by plus c is equal to 0 is called linear equation in two variables. So let us see first question. The cost of a notebook is twice the cost of a pen. So let us consider here, let the cost of a notebook rupees x bolenge and the cost of a pen rupees y bolenge. तो देखिए बच्चों, इसमें कंडीशन क्या दी है. कॉस्ट ऑफ ए नोटबुक मीन्स कॉस्ट ऑफ ए नोटबुक इज एक्स, एक्स इज इक्वल टू टू टाइम्स द कॉस्ट ऑफ ए पेन टू वाई. इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन एक्स माइनस टू वाई इज इक्वल टू जीरो. तो दिस इज योर रिक्वायर्ड इक्वेशन. चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. Express the following linear equation in the form ax plus by plus c is equal to 0 and indicate the values of a, b and c in each case. So, pahla question dekhiye bachcho, 2x plus 3y is equal to 9.25. Isko main 2x plus 3y minus 9.25 aise likhenge is equal to 0. तो ये जो ax plus by plus c is equal to 0 इस फॉर्म में आता है. यहाँ a is equal to 2, b is equal to 3, c is equal to minus 9.25. सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, x minus y upon 5 minus 10 is equal to 0. तो ये इक्वेशन को हम लोग क्या करेंगे बच्चों, दोनों साइड से 5 से मल्टीप्लाई करेंगे. तो 5 इंटू एक्स मीन्स 5x हो जाएगा माइनस, ये 5 इसके साथ कैंसिल हो जाएगा बच्चों, माइनस माइनस 10 इंटू 5 माइनस 50 इज इक्वल टू 0. तो देयर फोर ए इज इक्वल टू 5, बी इज इक्वल टू माइनस 1, सी इज इक्वल टू माइनस 50. लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 3 बच्चो, माइनस 2x प्लस 3y इज इक्वल टू माइनस 6. तो ये दोनों साइड को हम लोग माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों साइड्स. तो ये हो जाएगा 2x माइनस 3y इज इक्वल टू माइनस ऑफ माइनस प्लस 6. तो दिस इज 2x माइनस 3y माइनस 6 इज इक्वल टू 0. ए इज इक्वल टू 2, बी इज इक्वल टू माइनस 3, सी इज इक्वल टू माइनस 6. Now let us take question number 4. X is equal to 3y. So x minus 3y is equal to 0. So x minus 3y plus 0 is equal to 0. 0 हम add कर सकते हैं, subtract कर सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला. A is equal to b is equal to और c. A means coefficient of x is 1. B means coefficient of y means minus 3 और c means constant term 0 आएंगे. चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, 2x is equal to minus 5y. So this can be written as 2x plus 5y is equal to 0. 2x plus 5y plus 0 is equal to 0. A is equal to 2, b is equal to 5, c is equal to 0 है. चलिए नेक्स्ट पे देखते हैं बच्चों, 3x plus 2 is equal to 0. तो यहाँ पर y टर्म नहीं है बच्चों, तो I can write 3x plus 0 plus 2 is equal to 0. 3x plus 0 can be written as 0y plus 2 is equal to 0. So therefore a is equal to 3, b is equal to 0, c is equal to 2 आएगा.
Now y minus 2 is equal to 0. This can be written as 0 plus y minus 2 is equal to 0. 0 can be written as 0x plus y minus 2 is equal to 0. A is equal to 0. B is equal to coefficient of y is 1. C is equal to minus 2. Here, IU is equal to 2x. So this can be written as 2x minus 5 is equal to 0. 2x plus 0y minus 5 is equal to 0. ये y term नहीं है, हमने 0 coefficient लेके y लिया है. तो a is equal to 2, b is equal to 0, c is equal to minus 5. चलिए बच्चों exercise 4.2 देखते हैं. तो यहाँ पे which of the following points is true and why? ठीक है बच्चों, y is equal to 3x plus 5. So this is 3x minus y plus 5 is equal to 0. So this is linear equation of this type, ax plus by plus c is equal to 0. Any linear equation in two variables has infinitely many solutions. So therefore, this will be our answer. So let us write four solutions. Solutions. 2x plus y is equal to 7. तो देखिए बच्चों, हमको यहाँ पर सॉल्यूशन लिखना है. तो सॉल्यूशन लिखने से पहले सॉल्यूशन ऑफ ए लीनियर इक्वेशन का मतलब समझेंगे. देखिए बच्चों, सॉल्यूशन ऑफ ए लीनियर इक्वेशन मींस लीनियर इक्वेशन में जो वेरिएबल्स है उसके ऐसे वैल्यूज जिसको अगर हम लोग इक्वेशन में रखते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दे बिकम सेम. तो या फिर हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि लीनियर इक्वेशन में जो दो वेरिएबल्स है वो दो वेरिएबल्स की अगर हम लोग वैल्यू रखते हैं तो इक्वेशन सेटिस्फाई होता है. इक्वेशन सेटिस्फाई होता है इसका मतलब क्या है बच्चों, कि एक्स और वाई की वैल्यू अगर हम लोग इक्वेशन में लिखते हैं रखते हैं तो उस इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सेम आती है. सो लेट अस राइट इट्स फोर सॉल्यूशंस बच्चों. तो यहाँ पर पहला सॉल्यूशन होता है, आप एक्स और वाई की वैल्यू, यू कैन टेक एनी वैल्यू. लेट अस टेक हियर एक्स इज इक्वल टू 0. तो 2 इनटू 0 प्लस वाई इज इक्वल टू 7. तो 2 इनटू 0 मींस 0, 0 प्लस वाई मींस वाई इज इक्वल टू 7. तो सॉल्यूशन जब हम लिखते हैं तो वहां पर एक्स कॉमा वाई मींस एक्स की वैल्यू पहले लिखना है, एक्स की वैल्यू 0, y की वैल्यू 7 है. तो सेकंड इक्वेशन लिखे, सेकंड वैल्यू रखेंगे बच्चों, यू कैन टेक एनी वैल्यू. लेट अस टेक x इज इक्वल टू माइनस 1. तो 2 इंटू माइनस 1 प्लस y इज इक्वल टू 7, माइनस 2 प्लस y इज इक्वल टू 7, y इज इक्वल टू 7 प्लस 2, y इज इक्वल टू 9. तो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा बच्चों, x की वैल्यू पहले रखिए माइनस 1 कॉमा 9. चलिए थर्ड इक्वेशन लेते हैं बच्चों, थर्ड सॉल्यूशन सॉरी, क्योंकि लेट अस टेक x इज इक्वल टू 1 बाई 2 लेते हैं. तो 2 इंटू 1 बाई 2 प्लस y इज इक्वल टू 7, 2 2 विल गेट कैंसल, y इज इक्वल टू 7 माइनस 1, y इज इक्वल टू 6. तो सॉल्यूशन क्या आएगा हमारा बच्चों, x इज इक्वल टू 1 बाई 2, y इज इक्वल टू 6 आएगा. चलिए और एक इक्वेशन लिखना है हमको, सॉल्यूशन लिखना है 2x प्लस y इज इक्वल टू 7. या फिर आप y की वैल्यू भी को ले सकते हैं बच्चों, जैसे फॉर एग्जांपल y इज इक्वल टू 2 ले लीजिए. तो 2x प्लस 2 इज इक्वल टू 7, 2x इज इक्वल टू 7 माइनस 2, 2x इज इक्वल टू 5, x इज इक्वल टू 5 बाई 2. तो सॉल्यूशन क्या आएगा बच्चों, x 5 बाई 2 कॉमा 2 आएगा. तो ये हो गए चार सॉल्यूशंस बच्चों. नाउ लेट अस टेक हियर सेकंड, 5x प्लस y इज इक्वल टू 9. ओके लेट अस टेक x इज इक्वल टू 0, 5 इनटू 0 प्लस y इज इक्वल टू 9, 0 प्लस y इज इक्वल टू 9, y इज इक्वल टू. तो सॉल्यूशन हमारा 0 कॉमा 9 आ गया बच्चों, ये पहला सॉल्यूशन. दूसरा सॉल्यूशन भी,
x is equal to minus 1 है, तो x pi into minus 1 means ये आएगा minus pi plus y is equal to 9, y is equal to 9 plus 5. तो solution क्या आएगा हमारा बच्चों, solution minus 1 comma 9 plus 5. तीसरा solution दे लीजिए, third solution. Let us take y is equal to 0 लेते हैं. Pi x plus 0 is equal to 9. Pi x is equal to 9. This implies x is equal to 9 upon 5. So solution क्या हो जाएगा? 9 upon pi, comma 0. One more solution. We can take any value which x is equal to 1 upon pi लेते हैं. So pi into 1 upon pi plus y is equal to 0. Pi pi will get cancelled. Is equal to 9. So 1 plus y is equal to 9. Y is equal to 9 minus 1. Y is equal to 8. So solution kya aega? 1 upon pi, comma. So let us take third question. Bacho. X is equal to 4y. So let us take x is equal to 0. So 0 is equal to 4y, y is equal to 0 upon 4, y is equal to 0. Means x is equal to 0, y is equal to 0. Second question, let us take x is equal to 4, 4 is equal to 4y, 4 upon 4 is equal to y. Y is equal to 1. So 4 comma 1 आ गया ये solution. Third solution. X is equal to 4y. Let us take y is equal to minus 2. So x is equal to 4 into minus 2. X is equal to minus 8. That means solution क्या हो जाएगा? Minus 8 comma minus 2. Let us take fourth solution. देखिए बच्चों, हम लोग कितने भी सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, यहाँ पर हमको चार सॉल्यूशन निकालना है, इसलिए हम लोग वी आर टेकिंग फोर सॉल्यूशंस. तो लेट अस टेक y इज इक्वल टू 1 अपॉन 4. तो x इज इक्वल टू 4 इनटू 1 अपॉन 4, दिस विल गेट कैंसिल, x इज इक्वल टू 1, दैट मींस 1 कॉमा 1 अपॉन 4, ये आ गया इसका फोर्थ सॉल्यूशन. तो यहां पर हम लोगों को चेक करना है बच्चों, विच ऑफ द फॉलोइंग आर सॉल्यूशंस. ये x माइनस 2y इज इक्वल टू 4. अब ये सॉल्यूशन है या नहीं है चेक करेंगे. तो x की वैल्यू 0 और y की वैल्यू 2 रखेंगे. LHL इज इक्वल टू लेफ्ट हैंड LHS x माइनस 2y. x इज 0 माइनस 2 इंटू 2, तो इट इज माइनस 4, which is not equal to right hand side 4 है बच्चों, right hand side. So this implies 0 comma 2 is not solution. ठीक है, अब दूसरा देखते हैं बच्चों. Left hand side is equal to x minus 2y. X means 2 है, 2 minus 2 into 0, this is 2 minus 0, 2 आएगा. ये राइट हैंड साइड है, विच इज नॉट इक्वल टू राइट साइड, ये 4 है राइट हैंड साइड. तो दिस इंप्लाइज 2 कॉमा 0 इज नॉट सॉल्यूशन. ठीक है, ये देखते हैं बच्चों. लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू x माइनस 2y, 4 माइनस 2 इंटू 0, 4 माइनस 0, ये 4. देखिए ये राइट हैंड साइड, दिस इंप्लाइज 4 कॉमा 0 इज द सॉल्यूशन ऑफ x माइनस 2y इज इक्वल टू 4. चलिए ये देखते हैं बच्चों. लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू x माइनस 2y, व्हाट इज x, रूट 2 रूट 2 माइनस 2 इंटू 4 रूट 2. So root 2 minus 8 root 2. So this will be minus 7 root 2, which is not equal to right hand side. Here right hand side number 4 aana chahiye.
So this implies root 2 comma 4 root 2 is not solution. चलो अभी ये देखते हैं. लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू x माइनस टू वन. तो वन माइनस टू इंटू वन, वन माइनस टू माइनस वन, विच इज नॉट इक्वल टू राइट हैंड. दिस इंप्लाइज वन कॉमा वन इज नॉट सॉल्यूशन ऑफ x माइनस टू वाई इज इक्वल टू फोर. तो लेट अस सी क्वेश्चन नंबर फोर. बच्चों फाइंड द वैल्यू ऑफ k इफ x इज इक्वल टू टू एंड y इज इक्वल टू वन इज सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन. तो 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 8. इसका सॉल्यूशन x इज इक्वल टू 2 और y इज इक्वल टू 1 है. इसमें क्या कीजिए, x के बदले में 2 और y के बदले में 1 रखें. इस पुट x इज इक्वल टू 2 इंटू 2 प्लस 3 इंटू 1 इज इक्वल टू k, 4 प्लस 3 इज इक्वल टू k, 7 इज इक्वल टू k. तो वैल्यू ऑफ k इज 7.